عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وأصحابه وبارك وسلم. آج میں نے جس آیت کریمہ کی تلاوت کی ہے اللہ سبحانہ وتعالی نے اس میں اپنے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام کے معراج یا یوں کہیں کہ اسراء کو بیان فرمایا ہے اور یہ آیت جس سورت کے اندر ذکر کی گئی ہے اس کا نام ہے سورہ بنی اسرائیل، اسے سورۃ الاسراء بھی کہتے ہیں، سورہ سبحان بھی کہتے ہیں. چونکہ اس آیت اس سورت کے اندر اس پہلی آیت کے بعد اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بنو اسرائیل کے واقعات کو بیان فرمایا ہے، اس لیے اسے سورہ بنی اسرائیل کہتے ہیں. اس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اسراء کو بیان فرمایا، اس لیے سورۃ الاسراء کہتے ہیں. اور اس آیت کی شروعات اور ابتدا جو ہے لفظ سبحان سے ہے، اس لیے اسے سورہ سبحان بھی کہتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ اس آیت میں ارشاد فرماتا ہے سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی، پاک ہے وہ ذات جو لے گئی اپنے بندے کو رات و رات مسجد حرام سے مسجد اقصی تک. وہ مسجد اقصی جس کے آس پاس اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے برکتیں رکھی ہیں، لنریہ من آیاتنا، تاکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے بندے کو اپنی نشانیاں دکھائے. انہ ہو السمیع البصیر، بے شک اللہ سبحانہ و تعالیٰ سننے والا اور دیکھنے والا ہے. اس سے پہلے کہ ہم اسراء اور معراج کے بیان کو شروع کریں، یہ جان لینا نہایت ضروری ہے کہ کس ماحول میں، کس سچویشن میں، کس سیناریو میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے حبیب کو معراج کے سفر پر بلوایا. یہ معراج کا واقعہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے اعلان نبوت کے 11 سال کے بعد ہوا، یعنی 11واں سال چل رہا تھا. اس سے پہلے والا جو سال تھا، یعنی نبوت کا جو 10واں سال تھا، اس سال کو عالم اسلام میں اور اس وقت حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے عام الحزن کا نام رکھا. یہ وہ سال تھا جس میں آپ کے گھر میں آپ کی اہلیہ حضرت سیدتنا خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہوا، اور اسی 1 مہینے 5 دن کے بعد ابو طالب کا انتقال ہوا. اور اس دوران حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر مسلمانوں پر غموں کا پہاڑ ٹوٹ پڑا. آپ اندازہ لگائیں کہ جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو مکے کی گلیوں میں، شہروں میں تکلیفیں دی جاتی، آپ کو ستایا جاتا، نازیبہ باتیں کہی جاتی، آپ کو تکلیف دی جاتی، آپ کے ماننے والوں کو جو روکا جاتا، تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام گھر میں تشریف لے آتے، تو گھر میں آپ کو ایک تسلی دینے والی خاتون تھی، آپ کی غم گساری کرنے والی ایک خاتون تھی، آپ کو تسلی دیتی، آپ سے اچھی باتیں کرتی، آپ کا غم دور ہو جایا کرتا تھا. جب آپ باہر نکلتے تو باہر کوئی آپ کا حمایت کرنے والا تھا، کوئی آپ کی مدد کرنے والا تھا، کوئی آپ کا فیور کرنے والا تھا، وہ ابو طالب تھے. اور اس 1 مہینے کے فاصلے میں ہی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کو بھی اٹھا لیا. اور اس کے بعد حال یہ ہو گیا کہ نہ گھر میں کوئی آپ کا غم گسار بچا، نہ باہر کوئی آپ کا یار و مددگار بچا. آپ جہاں کہیں بھی جاتے کوئی آپ کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار نہ ہوتا، کوئی آپ سے آپ کے ساتھ بات کرنے کے لیے تیار نہ ہوتا، کوئی آپ سے ملنے کے لیے تیار نہ ہوتا. حال یہ تھا کہ مکہ کی گلیاں آپ پر تنگ کر دی گئیں. جب آپ اپنے گھر سے باہر نکلتے تو کوئی کوڑا پھینک دیتا. ایک بار کا واقعہ یہ ہوا کہ کفار قریش میں سے ایک نے اٹھ کر کے آپ کے سر میں گرد و غبار ڈال دیا.
आप उसी हाल में घर तशरीफ़ ले आएँ, आपकी बेटी हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा आपके सर को धोती और रोती जाती, तो हुज़ूर फरमाते कि रोने की बात नहीं है, तुम्हारे वालिद के साथ अल्लाह सुबहानहु व तआला जो हिमायत करने वाला और मदद फरमाने वाला है तुम्हारे वालिद की, तो तुम्हें रोने की ज़रूरत नहीं है, सब्र करो। तो आप देखें ये माहौल बन गया था कि एक वक्त आया जब लोग आपको इस बात पर मजबूर कर दिए कि आप मक्का छोड़ के बाहर निकल जाएं, शहर मक्का में रहने के लिए आपके पास जगह नहीं है, कोई अपने घर का दरवाज़ा नहीं खोलता आपके लिए, तो आपने मक्का छोड़ा और ताइफ़ की तरफ निकले, बनू सकीफ़ की तरफ निकले, और बनू सकीफ़ के यहाँ गए, वहाँ लोगों को तबलीग की, और वो शहर ऐसा शहर था कि शहर भी पत्थर का, लोगों के हाथों में भी पत्थर, लोगों के दिल भी पत्थर के। आपने उनको तबलीग दी करी, उनको इस्लाम की दावत दी, इस्लाम की तरफ बुलाया, तो लोग बजाय इस्लाम के आने के आपके पीछे पड़ गए, आप पर पत्थरों की बारिश करने लगे, आपके कदम लहूलुहान हो गए, आपके साथ ज़ैद बिन हारसा थे, उनके सर में कई जख्मे आ गए, उनका सर फट गया। और इस माहौल में जब आप चल करके यानी ताइफ से निकल करके अब मक्का भी नहीं आ सकते हैं, ताइफ में भी आपके लिए रुकने के लिए जगह नहीं है, यह हाल और माहौल ऐसा हो गया था कि शायद पूरी ज़मीन आपके लिए तंग पड़ गई थी, सब लोगों ने अपने दरवाज़े बंद कर लिए थे, न सिर्फ घरों के दरवाज़े बंद किए थे, दिलों के भी दरवाज़े बंद कर लिए थे। ऐसे माहौल में जब सब ने अपने दरवाज़े बंद कर लिए तो अल्लाह सुबहानहु व तआला ने आसमान का दरवाज़ा खोला। और महबूब, जब आपको यहाँ सताया जा रहा है, आपको यहाँ तकलीफ़ें दी जा रही हैं, लोग आपके से मिलने के लिए तैयार नहीं हैं, आप आसमानों पर तशरीफ़ लाए, फरिश्ता आपके इस्तकबाल के लिए तैयार खड़े हैं, अल्लाह सुबहानहु व तआला आपके दीदार का मुश्ताक है, आप आसमानों पर तशरीफ़ ले आएँ। तो हाल ये था कि जब लोग आपको अपना इमाम, आप अपना हादी, अपना कायद मानने के लिए तैयार नहीं थे, अल्लाह सुबहानहु व तआला ने उस माहौल में आपको नबियों और रसूलों का इमाम बनाया, नबियों और रसूलों ने अपना इमाम माना, फरिश्तों ने आपको अपना कायद माना, और वो माहौल जब सारी ज़मीन लोगों ने तंग कर दी थी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर, अल्लाह सुबहानहु व तआला ने फरमाया कि लोगों ने ज़मीन तंग की है, अल्लाह सुबहानहु व तआला आपके लिए आसमान के दरवाज़ों को खोलता है। और अल्लाह तबारक व तआला ने आसमानों की सैर कराया, जन्नत की सैर कराया, जहन्नम की सैर कराया, अर्श कुर्सी का सैर कराया, सिदरा का सैर कराया, और इसके अलावा इन तमाम ज़मीन और मकानों से हटकर अल्लाह सुबहानहु व तआला ने आपको लामका का सैर कराया, और फरमाया कि दुनिया जब आप पर सारी ज़मीन तंग करती है, सारे दरवाजे बंद होते हैं, अल्लाह सुबहानहु व तआला आपके लिए अपना दरवाज़ा खोलता है, आप यहाँ तशरीफ़ ले आए, ये माहौल था। अब इससे एक बात आपको और हमको सीखने के लिए मिलती है कि जब आप मुसीबतों में फंस जाएं, परेशानियों में घिर जाएं, हर तरफ से लोग आपको तकलीफ़ें दे रहे हों, आपको लगे कि शायद अब हमारे लिए सारे रास्ते बंद हो गए हैं, सारे दरवाज़े बंद हो गए हैं, कोई हमारी मदद करने वाला नहीं है, कोई हमारी हेल्प करने वाला नहीं है, कोई हमारा फेवर करने वाला नहीं है, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी और सीरत के इस पहलू से आप सबक हासिल करें कि जब सारे दरवाज़े बंद हो जाते हैं तो अल्लाह सुबहानहु तआला वो दरवाज़ा खोलता है जो आपके हम गुमान में भी नहीं आ सकता है। और अल्लाह तबारक व तआला ने इसका वादा कुरान में फरमाया है, इन्नमा अल-उस्री युसरा, इन्नमा अल-उस्री युसरा, हर सख्ती के बाद आसानी है, हर परेशानी के बाद जो अल्लाह सुबहानहु तआला आसानियाँ पैदा फरमाता है, हर दुख के बाद अल्लाह सुबहानहु तआला छाँव लेकर के आता है। तो जब आप मुसीबतों में घिर जाएं, तो हुज़ूर अलैहिस्सलाम की सीरत के इस पहलू से जो है अपने लिए सबक हासिल करें और सब्र का सामान करें। आप देखें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें हर चीज़ सिखाई है, नमाज़ फरमाया मुझसे सीख लो, सल्लू कमा रअयतुमुनी उसल्ली, जिससे मैं नमाज़ पढ़ता हूँ वैसे तुम भी नमाज़ पढ़ो, ज़कात दे करके सिखाया, इबादतें सिखाई, रोज़ा रखना सिखाया, हज करके हज करना सिखाया, सारी चीज़ें हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने सिखा दी। लेकिन जो सब्र का पहलू है कि मुसीबतों पर सब्र कैसे करना है, परेशानी और मुश्किलों में घिर जाओ तो सब्र कैसे करना, उस सब्र पर अल्लाह सुबहानहु व तआला अजर कितना अता फरमाता है, और जब परेशानियों में घिर जाओ तो अल्लाह का शुक्र कैसे अदा करना है, हुज़ूर अलैहिस्सलाम की सीरत के इस पहलू से सीखो। जब इतनी मुसीबतें आ गई, इतनी परेशानियाँ आ गई, तमाम तरह से लोगों ने सताया और तकलीफ़ें दी और सारे रास्ते बंद नज़र आने लगे, उस वक्त भी हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने अपनी ज़ुबान पर शिकवा नहीं लाया, अल्लाह सुबहानहु व तआला की बारगाह में शिकायत नहीं की, बल्कि सब्र किया और बताया कि कितनी भी परेशानी और मुसीबत आ जाए, अल्लाह की बारगाह में शिकायत नहीं, सब्र करना है और उसका शुक्र अदा करना है, अल्लाह सुबहानहु व तआला उसका बे इंतहा अजर अता फरमाएगा, और ऐसा अजर अता फरमाएगा जो आपके वहम गुमान में भी नहीं आ सकता है, आप सोच भी नहीं सकते। तो ये इसका सिनारियो था, इस माहौल में अल्लाह सुबहानहु व तआला ने हुज़ूर अलैहिस्सलाम को मेराज करवाया और मेराज के सफ़र पर बुलाया। और जब ये मेराज का सफ़र शुरू हुआ तो आप ताइफ से वापस आए थे, और मक्का में एक शख्स जिनका नाम था मुतइम बिन आदी,
बाद में इनके बेटे जुबैर बिन मुतीम रदी अल्लाह ताला अन्हु सहाबी हुए, इनकी ज़मानत पर हुजूर मक्का में दाखिल हुए थे। इनकी ज़मानत पर कि मैं ज़मानत लेता हूँ, कोई तुम्हें परेशानी होगी मक्का वालों को। हुजूर अलैहिस्सलाम जब मक्का में दाखिल हुए तो हमेशा आपका शान नबूवत से बाहर, अपने घर से बाहर किसी के घर आराम नहीं फरमाते थे, यह आपकी आदत मुबारक थी। लेकिन जिस रात मेराज के सफ़र के लिए आप तशरीफ़ ले गए हैं, आप अपने घर पर आराम नहीं फरमा रहे थे, आप जनाब उम्मे हानी के घर पे उस दिन जलवा अफरोज़ थे। वो रात जनाब उम्मे हानी के घर आप गुजार रहे थे और वहाँ से आपको मेराज पर ले जाया गया। आप इसके पीछे हिकमत ये है कि उस रात जो है हुजूर अलैहिस्सलाम सो रहे हैं, नींद में हैं, रात का आखिरी पहर है। हुजूर को नींद से बेदार करना ये बेअदबी व गुस्ताखी है। ये तो रात की नींद थी, दिन के वक्त भी अगर कोई आकर के दरवाज़ा खटखटा दे जबकि हुजूर आराम फरमा रहे हों, अल्लाह सुबहानहु व तआला ने कुरान में इसका जिक्र फरमाया, इशातुन वलाउ अन्नहुम सबरु हत्ता तखरुज इलैहिम लकान खैरल लहुम। जिन लोगों ने आकर के दोपहर के वक्त आपका दरवाज़ा खटखटा दिया और आपको नींद से बेदार किया है, अगर ये सब्र करते, आप खुद बाहर तशरीफ़ ले आते तो ये इनके लिए बेहतर था कि इंतज़ार करें, आपकी नींद ख़राब ना करें। तो ये गुस्ताखी है, बेअदबी है कि हुजूर अलैहिस्सलाम अगर आराम फरमा रहे हों तो उनके दरवाज़े को खटखटाया जाए, उनको नींद से बेदार किया जाए। लेकिन इस रात चूँकि आपको मेराज पर तशरीफ़ ले जाना है, ये तो किसी को मालूम नहीं है, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिकमत देखें, जनाब जिब्रील के लिए काम आसान कर दिया कि आज उम्मे हानी के घर पर आराम फरमा रहे हैं, वरना अगर अपने काशाने नबूवत पर होते तो जिब्रील को इजाज़त नहीं थी कि आप दरवाज़ा जाके खटखटाएं और नींद से बेदार करें, और ना काशाने नबूवत के अंदर किसी और जगह से किसी और रास्ते से दाखिल हो सके, ये भी जायज़ नहीं है। कुरान ने कहा या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तदखुलू बुयूतन नबी इल्ला अन युज़न लकुम, ऐ ईमान वालों नबी के घर में दाखिल ना होना जब तक कि नबी से इजाज़त ना ले लो, बगैर इजाज़त के बगैर परमिशन के नबी के घर में दाखिल नहीं हो सकते हैं। और हुजूर अलैहिस्सलाम उस रात सोएंगे, बेदार करके ही मेराज के लिए ले जाना है, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इस काम को आसान फरमाया और जनाब उम्मे हानी के घर आराम फरमा रहे हैं। इसी वजह से जिब्रील अमीन के लिए इजाज़त थी कि चूंकि ये नबी का घर नहीं है, आप जो है रूफ़ के ज़रिए, छत के ज़रिए हुजूर अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाजिर हो जाएँ और वहाँ जा करके हुजूर को बेदार करें। तो ये चीज़, ये हिकमत है। और एक बात और जाने कि हुजूर अलैहिस्सलाम सो रहे थे, ठीक है, आंखें सो रही थी। हुजूर ने फरमाया है हदीस पाक है, तनामो आईनी वला तनामो कल्बी, मेरी आंखें सोती हैं, मेरा दिल नहीं सोता है। हुजूर का दिल तो बेदार था, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला वसल्लम देख तो रहे थे कि जिब्रील अमीन फरिश्तों के साथ हाजिर हैं यहाँ पर और मुझे लेने के लिए आए हैं, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला वसल्लम को बेदार होकर के दरवाज़ा खोल देना चाहिए था, लेकिन हुजूर ने ऐसा किया नहीं। ये नाजो नियम है, चूँकि अल्लाह सुबहानहु व तआला की जानिब से आज नेमतों की बरसात है, आज हुजूर उठ करके दरवाज़ा नहीं खोलेंगे। जिब्रील अमीन खुद आकर के अपने काफूरी लब को हुजूर अलैहिस्सलाम के तलवे पर रगड़ेंगे, जब रगड़ेंगे तो हुजूर बेदार होंगे, फिर उनको लेकर के जाना है। आज हुजूर उठ करके दरवाज़ा भी आपको नहीं खोलना है, आज अल्लाह सुबहानहु व तआला ने आपके लिए ऐसी नेमतें रखी है जिसका अंदाज़ा नहीं लगाया जा सकता है। और जब जिब्रील अमीन छत से उस घर में दाखिल हुए हैं जनाब उम्मे हानी के, उस पूरे वाक़े को इमाम बुखारी इमाम मुस्लिम वगैरह ने जिक्र किया है, हदीस में मौजूद है। जब घर के अंदर दाखिल हुए हैं तो जिब्रील अमीन ने हाथ पकड़ के नहीं जगाया, बेदार हो जाएं, इन्नल्लाह सुबहानहु व तआला इश्ताक़ इलैक, अल्लाह तबारक व तआला आज आपसे मिलने का मुश्ताक है, हाथ पकड़ के बेदार नहीं किया, बल्कि खड़े होकर के अपने लबों को हुजूर अलैहिस्सलाम के कदम पर रखा और हुजूर उसकी ठंडक से बेदार हुए हैं। उसकी वजह यह है कि जान ले, ये बताया गया कि जी जो कदम तुम्हारे सामने आज मौजूद है, जिस कदम पर आप अपना लब रख रहे हो, ये वो कदम है जिसकी बुलंदियों के नीचे, जिसके नीचे तमाम बुलंदियाँ आने वाली हैं, अर्श फर्श जन्नत जहन्नम, बल्कि जिब्रील जहाँ आपका सर भी नहीं पहुँचा है वहाँ आज ये कदम पहुँचने वाला है, इसलिए आप इस कदम को चूमें, यह आपके लिए मेराज है। और हुजूर अलैहिस्सलाम को बेदार फरमाया, बेदार हुए आपका अलैहिस्सलाम और सारी तैयारी की गई और आपको मेराज के लिए दुल्हा बना करके लेके चले। आप देखें कुरान ने जो ये आयत है आयतुल इसरा, ये एक छोटी सी आयत है दो से तीन लाइन की। इमाम अहले सुन्नत के एक शागिर्द और ख़लीफ़ा हैं अल्लामा ज़फरुद्दीन बिहारी रहमतुल्लाह ताला अलैह,
जब इस आयत इसरा पर तकरीर करते तो हर मिराज के मौके पर उन्होंने हर लफ्ज़ पर एक तकरीर की, यानी एक साल में सिर्फ एक लफ्ज़ पर। अगर एक साल तकरीर की है तो सिर्फ सुबहान पर तकरीर की, दूसरे साल तकरीर की है तो अल्लज़ी पर तकरीर की है, तीसरे साल तकरीर की है तो असरा पर तकरीर की है, चौथे साल तकरीर की है बेअवधी पर तकरीर की है, और इस तरह से लिखा भी है और फरमाया है कि मैं हर साल एक एक लफ्ज़ पर तकरीर कर सकता हूँ। यह आयत दिखने में छोटी लगती है आप, जब आप इसकी तफसील में जाएंगे और डिटेल्स में सुनेंगे तो वाकई इसके लिए ऐसा वक्त और टाइम दरकार है कि एक एक लफ्ज़ पर घंटों तकरीर की जाए। अल्लाह सुबहानहु तआला ने सबसे पहले इरशाद फरमाया सुबहान, और इसका नाम सूरह सुबहान रखा। सुबहान के माने होता है हर ऐब से, हर नक्स से, हर कमी से, हर कजी से, हर तरह की बुराई से पाक हो जो, उसको सुबहान कहा जाता है। अल्लाह सुबहानहु तआला के लिए जब यहूदो नसारा ने बेटे और बेटियां मानना शुरू कर दिया कि अल्लाह के बेटे हैं, अल्लाह की बेटियां हैं, कुरान ने जिक्र किया है वक़ालत यहूद वज़ैर इब्न अल्लाह वक़ालत नसारा अल-मसीह इब्न अल्लाह। यहूद ने कहा वज़ैर अल्लाह के बेटे हैं, और नसारा ने कहा ईसाइयों ने कि जनाब ईसा अल्लाह के बेटे हैं। तो अल्लाह सुबहानहु व तआला ने इस बात का रद्द फरमाया और इरशाद फरमाया मत तखज़ल्लाहु मिन वलदिन व मा काना मअहु मिन इलाहिन इज़ल लज़हब कुल्लु इलाहिन बिमा खलक़ वला अला बादहुम अला बाद सुबहानल्लाहि अम्मा यसिफून। अल्लाह सुबहानहु व तआला ने किसी को अपना बेटा ना बनाया, साफ लफ्ज़ों में इसका रद्द फरमाया, अल्लाह सुबहानहु व तआला ने किसी को अपना बेटा ना बनाया। और भी बातें आगे इरशाद फरमाई, ना उसने किसी को खुदा बनाया, माबूद बनाया, वरना हर माबूद जो है अपनी बनाई हुई चीज़ लेकर भागना शुरू कर देता जो उसने तख्लीक की है। तो अल्लाह सुबहानहु व तआला ने ऐसा कुछ भी ना किया। और आगे इरशाद फरमाया वला अला बादहुम अला बादिन सुबहान अल्लाह अम्मा यसिफून, सुबहान है अल्लाह, पाक है अल्लाह उन तमाम बातों से, उन तमाम अयूब नकाइस से, उन तमाम चीज़ों से जो ये लोग कहते हैं और बयान करते हैं। तो अल्लाह सुबहानहु व तआला ने अपने यहाँ पाके बयान किए लफ्ज़ सुबहान के ज़रिए से। जब अल्लाह सुबहानहु व तआला का कुफ्फारे मक्का ने शरीक ठहराना शुरू कर दिया कि अल्लाह का भी कोई शरीक है, कोई माबूद है, तो अल्लाह सुबहानहु व तआला ने कुरान में इरशाद फरमाया लव काना फीहिमा आलिहतुन इल्लल्लाहु लफसदता फसुबहानल्लाहि रब्बिल अर्शि अम्मा यसिफून, अगर इस ज़मीन व आसमान के दरमियान कई खुदा होते हैं तो तुम देखते कि ज़मीन व आसमान जो है अपनी जगह पर कायम न रहते बल्कि तबाहो बर्बाद हो जाते। सुबहानल्लाहि अम्मा यसिफून, सुबहान है, पाक है अल्लाह उन तमाम बातों से जो ये लोग बयान करते हैं। तो जब भी अल्लाह सुबहानहु व तआला पर कोई तोहमत रखी गई, कोई ऐब व नक्स की बात कही गई, कोई कजी की बात कही गई, किसी कमी की बात कही गई, अल्लाह सुबहानहु व तआला ने हमेशा अपनी पाकी जो है लफ्ज़ सुबहान के ज़रिए से बयान किया है सुबहान अल्लाह अम्मा यसिफून, सुबहान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून। अल्लाह सुबहानहु व तआला ने हर वक्त अपनी पाकी जो है लफ्ज़ सुबहान के ज़रिए से बयान किया। अल्लाह तबारक व तआला ने यहाँ भी लफ्ज़ सबसे पहले लफ्ज़ सुबहान जिक्र किया। उसके पीछे हिकमत यह है कि जब भी मेराज पर कोई सवाल खड़ा करेगा, कोई एतराज़ करेगा, कोई क्वेश्चन करेगा, अल्लाह सुबहानहु व तआला ने सबसे पहले बयान फरमा दिया सुबहान, वो पाक है उन तमाम अयूब नकाई से, उन तमाम सवालों से, उन तमाम क्वेश्चन से जो तुम मेराज पर उठाने वाले हो, नबी के इसरा पर उठाने वाले हो, नबी के सैर पर उठाने वाले हो। अल्लाह सुबहानहु व तआला ने यह सैर कराया जो तमाम अयूब नकाई से पाक है, उसके लिए कोई भी चीज़ मुश्किल और नामुमकिन नहीं। तो अल्लाह तो सुबहानहु व तआला ने सबसे पहले सुबहान जिक्र किया। और दूसरी बात, एक आखिरी हिकमत की बात सिर्फ इसी लफ्ज़ को बयान कर ख़त्म करूँगा कि अल्लाह तबारक व तआला ने जहाँ भी अपनी पाकी बयान की है उन तमाम बातों से जो कुफार या दीगर लोग अल्लाह सुबहानहु व तआला की शान में कहा करते थे, अल्लाह तबारक व तआला ने वो पाकी बाद में बयान की। जैसे कहा कि बेटे हैं तो कहा कि अल्लाह के कोई बेटा नहीं है और अल्लाह के साथ कोई शरीक नहीं है, और फिर आखिर में जा कहा सुबहानल्लाहि अम्मा यसिफून, अल्लाह इन तमाम बातों से पाक है। जब उसके साथ किसी को शरीक ठहराया तो अल्लाह ने आखिर में जा कहा सुबहानल्लाहि अम्मा यसिफून, अल्लाह इन चीज़ों से पाक है। लेकिन जब मेराज की बात आई तो अल्लाह तबारक व तआला ने वो उसलूब, वो तरीक़ा, वो नहज, वो पैटर्न इख्तियार नहीं किया कि पहले मेराज को बयान करे और फिर कहे सुबहानल्लाहि अम्मा यसिफून। जो तुम एतराज़ करोगे, जो सवाल करोगे, अल्लाह सुबहानहु व तआला उन तमाम चीज़ों से पाक है, उसके लिए कोई मुश्किल और नामुमकिन नहीं है। बल्कि अल्लाह तबारक व तआला ने जब हबीब के मेराज की बात आई, हबीब के मोजज़े और मिरेकल की बात आई, तो अल्लाह सुबहानहु व तआला ने सबसे पहले अपनी पाकी बयान की, उसके बाद हुजूर के मेराज को बयान फरमाया सुन लो
हुजूर की मेराज पर, मेरे हबीब के सफ़र पर, सैर पर कोई सवाल भी ना करना। अल्लाह सुबहानहू व तआला ने सबसे पहले यही बात इरशाद फरमा दी, सुबहान वो पाक है जो सैर के लिए ले गया है। अगर तुम मानते हो कि हुजूर के लिए नामुमकिन है तो तुम मानो, लेकिन ये तो मानते हो अल्लाह सुबहानहू व तआला के लिए कोई नाम चीज़ नामुमकिन नहीं है। इन्नल्लाहा अला कुल्ली शैइन कदीर, अल्लाह सुबहानहू व तआला हर चीज़ पर कादिर है। तो अल्लाह तबारक व तआला इस सफ़र और सैर और मिराज पर ले गया है, इसलिए अल्लाह सुबहानहू व तआला के लिए कोई भी चीज़ नामुमकिन नहीं रही। तो अल्लाह सुबहानहू व तआला ने सबसे पहले लफ्ज़ सुबहान ज़िक्र किया, पैटर्न से हट करके, उसलूब और तरीके से हट करके, ताकि लोगों के जहनों में कोई सवाल, कोई क्वेश्चन पैदा ही ना हो मेराज पर, और कोई सवाल कोई खड़ा ही ना कर सके। अल्लाह तबारक व तआला ने इस तरह से अपने हबीब अलैहिस्सलाम को मेराज के सफर बुलाया। इंशाअल्लाह तबारक व तआला ये मेराज का जो बयान है वो कंटिन्यू होता रहेगा, और दुशंबे के दिन प्रोग्राम भी है, बड़ी रात है, तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला उस रात भी हम इस पर बयान करेंगे और इस बयान को कंटिन्यू करेंगे। अल्लाह सुबहानहू व तआला हम सब को कहने सुनने से ज़्यादा उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। जिन लोगों ने चार एकात नमाज़